अब तो प्रोसेसर का प्राइस भी बढ़ता ही जा रहा है। ये राइज़न वेब 3400 से पहले 5700 का मिल जाता था, बट अब ये 6300 का मिल रहा है। और कोई चांस नहीं लग रहा एसएसडी और रैम के प्राइसेस कम होने का, ये सिर्फ बढ़ते ही जा रहे हैं। और खबर मिल रही है कि ग्राफिक कार्ड के प्राइस भी बढ़ सकते हैं। तो अभी वक्त है, अगर एक पीसी बिल्ड करना है तो थोड़ा मिड रेंज का पीसी परचेस कर सकते हो, वरना अब तो पता नहीं कब प्राइसेस कम होंगे इनके। डीडीआर4 का बिल्ड करना भी काफ़ी मुश्किल हो गया है। लोगों को डीडीआर3 का पीसी बिल्ड करना पड़ रहा है। अगर डीडीआर4 का पीसी बिल्ड करना है तो 5 से 10,000 एक्स्ट्रा लेके चलो। वो भी रेंज के हिसाब से बढ़ती जाएँगे नंबर। ये 5-10 हज़ार सबसे लो एंड पीसीज़ के लिए है।